हेलो बच्चों, तो मैं फिर से आ गई आप लोगों के लिए एक गेम लेकर। चलो तो आज खेलते हैं एनिमल्स वर्ल्ड। वाह, अरे इतने सारे एनिमल्स। ओह, यहाँ पर हमें स्टिकर्स लगाने हैं एलिफेंट को एलिफेंट की जगह। Good job. अब ये Koala. लगेगा, Great. ये Parrot. यहाँ पर Nice. लायन, Smart. टाइगर, यहाँ Tiger. Well done. हिप्पो, यहाँ Hippo. Wow. राइनोसेरोस, Try again. यहाँ Rhino. Good ज़ेब्रा, job. Zebra. Smart. जिराफ। Giraffe. Nice. Nice. बड़ा मजा आया। मजा आया ना आप लोगों को भी? तो हमारे वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब करें, ओके? और Bye इसी bye. तरह के वीडियो देखने के लिए आगे भी मिले। Bear family. बियर फैमिली हमने खेल चुका है, इसे नहीं खेलना है। आज हम Bye bye. पिज्जा Good one. बनाएंगे। Pizza time. पिज्जा टाइम। Hello. सबसे पहले पिज्जा बेस लेते हैं। अब इसमें ये सब Let's मिलाना make a है। pizza. पहले टोमेटो सॉस, Wow. फिर चीज, फिर Great. ऑनियन, Well फिर done. चिली, रेड चिली। Good job. ये अब इसे पकाते हैं। ये हमने पकाया, ये हमारा रेडी Smells good. पिज्जा। चलो अब इसे बॉक्स में रखते हैं, Nice. इसको क्लोज करते हैं। अब इसे सेल करते हैं। अब दूसरा पिज्जा बनाते हैं। पिज्जा बेस, मेयोनीज, Smart. चीज, Great. रेड चिली। Well done. अब Wow. कोरिएंडर। ये हमने कर दिखाया। अब चलो इसे पकाते हैं। Smells good. चलो पक गया हमारा। अब इसे भी बॉक्स में डालते हैं। Wow. अब नेक्स्ट पिज्जा रेडी करते हैं। अब Well done. ये है Nice. सॉस, येलो सॉस, चीज, Good job. पेपरमिंट। Great. ये अब इसे ऊपर फिर से पकाते हैं। Smells ये, good. अब इसे बॉक्स में रखते हैं। हमारा पिज्जा रेडी। Smart. चलो अब थर्ड वन, फोर्थ वन फिर से बनाते हैं। येलो सॉस यानी Good job. चिली सॉस, Great. चीज, मीट। Well done. अब ग्रीन चिली। Smart. ये अब इसे पकाते हैं। हमारा पिज्जा रेडी। पिज्जा बॉक्स लेकर आओ। Smells good. हमारा पिज्जा रेडी। अब पिज्जा बॉक्स में डालते हैं और इसे भी सील कर Wow. देते हैं। इसी तरह की और वीडियोस देखने के लिए लाइक एंड सब्सक्राइब करें। बाय बाय। अब अगले वीडियो में मिलते हैं।